देखो ये गुड़िया जो आपके हाथ से भी खाना खा सकती थी, आखिर इसे बैन क्यों करना पड़ा। देखो ये 90s की एक फेमस डॉल थी जिसे बच्चे बहुत पसंद करते थे और इसका सबसे खास फीचर था ये सच में खाना खा सकती थी, क्योंकि जैसे ही टॉय फूड मुंह के पास लाते तो ये उसे अंदर खींच लेती थी। असल में इसके पीछे एक मैकेनिज्म था जहाँ सारा खाना स्टोर होता है। और इतना ही नहीं, अगर इस पर ध्यान न दो तो भाई ये रोने भी लगती है। और भाई इसे खरीदने का तरीका भी थोड़ा यूनिक था, क्योंकि बच्चे इसे अडॉप्ट करते हैं और साथ में बर्थ सर्टिफिकेट भी मिलता है। लेकिन भाई प्रॉब्लम यहीं से शुरू हुई थी, जिसकी वजह से इसे बैन करना पड़ा, क्योंकि इसका ईटिंग मैकेनिज्म रुकता ही नहीं था, जिससे बच्चों की बाल उंगलियां फंसने लगी। और इसी खतरे की वजह से आखिरकार इसे बैन कर दिया गया। वैसे क्या आप इस गुड़िया को खरीदना चाहोगे? मुझे लाइक फॉलो सब्सक्राइब करके कमेंट में बताओ।